मैं शीतल। आज आपके लिए एक नई वीडियो लेके आई हूँ। आज हम खड़े हैं द्वारका एक्सप्रेसवे सेक्टर 11 में। आप देख सकते हो मेरे पीछे ही आपको द्वारका एक्सप्रेसवे ऑपरेशन नजर आ जाता है। लेकिन अगर आप देखेंगे तो आपको हमारी साइड है एमपीएम क्राउन सेक्टर 111 विच इज़ इन 0 किलोमीटर फ्रॉम दिल्ली। आप जैसे ही दिल्ली से गाँव के अंदर एंटर करते हो आपको पहला प्रोजेक्ट इन पहला सेक्टर पड़ता है। उसके पास मिलने वाला है ISCC डिप्लोमेटिक एनक्लेव गोल्ड कोस्ट दिल्ली ट्रांसपोर्ट हब। आपको उसके पास मिलता है IGI एयरपोर्ट विद इन 7 मिनट्स की ड्राइव पर। अगर मैं प्रोजेक्ट की बात करूँ तो हमारे प्रोजेक्ट की मेन एंट्रेंस हमारे द्वारका एक्सप्रेसवे से रहेगी। बैकबोन द्वारका एक्सप्रेसवे हमारा प्रोजेक्ट है। तो अब हम आते हैं अपने प्रोजेक्ट में। अगर मैं आपको अपने प्रोजेक्ट के बारे में बताऊँ तो 16 एकड़ का टोटल हमारा लैंड मैच मिलेगा, जिसके अंदर हम अपने 14 रेजिडेंशियल टावर्स लॉन्च कर रहे हैं, जिनकी जो एलिवेशन रहेगी वो G+30 ग्राउंड की रहेगी। आपको दिख जाते हैं कि कितने एकड़ के अंदर हमारा प्रोजेक्ट है। आपको इसके अंदर ग्रीन व्यू मिल जाता है। 75,000 स्क्वायर फीट का आपको हमारे क्लब हाउस मिल जाएगा प्रोजेक्ट के अंदर। 100+ अमेनिटीज़ आपको मिल जाती है। गेमिंग जोन है, इंडोर जिम है, आउटडोर जिम है। आपको स्पेनिश कोर्ट इसके अंदर मिल जाता है। आपको इसके अंदर गॉल्फ कोर्स मिल जाता है। इसके अंदर हम आपको 2 एकड़ की एक लेक देते हैं, जो कि गवर्नमेंट की लेक है, बट इसको जो मेंटेन करेगा वो MCM करेगा। 99 ईयर्स की ये लेक अब हम लेते हैं अलविदा। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ, नए प्रोजेक्ट एंड नई लोकेशन।